हेलो दोस्तों, फेयर फेस हेल्थ प्लस आयुर्वेदिक टिप्स में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे खांसी के इलाज के बारे में। पुरानी खांसी होने पर भी यह हमारे परीक्षण किए गए उपचार से दूर हो जाएगी। असरदार हेल्थ टिप्स के लिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। पहले जानते हैं खांसी के लिए कुछ आसान तरीका। अगर आपको साधारण खांसी है तो अदरक के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर खाने से लाभ होता है। लेकिन दोस्तों, अगर इसमें थोड़ा सा काला नमक मिला दिया जाए तो यह ज़्यादा फायदेमंद होता है। तुलसी के 15 पत्ते, काली मिर्च के 9 दाने वाली चाय पीने से खांसी, जुकाम, बुखार, कफ विकार जैसे रोग ठीक हो जाता है। तवे पर 2 लौंग को भुनें। गरम तवे पर 1 मिनट के अंदर ही लौंग फूली हुई नजर आने लगेगी। इस भुने हुए लौंग को बारीकी पीसकर शहद के साथ सेवन करें। बच्चों के लिए ध्यान दीजिए, बच्चों के लिए 1 चम्मच गुनगुने दूध में भुने हुए लौंग को रात को सोते समय बच्चों को दें। बच्चों में खांसी के लिए यह उपाय बहुत ही सरल लेकिन प्रभावी है। अब बात करते हैं बुढ़ापे की खांसी की, जिसमें कफ नहीं निकलता। उसके लिए 2 ग्राम काला नमक का टुकड़ा मुंह में डालें, लेकिन उसे चूसें नहीं। जितना अपने आप घुले उसे घुलने दे। यह नुस्खा पहली रात से ही लाभ देता है। अब कुछ प्रभावशाली तरीके हैं। इसके लिए 20 ग्राम आंवला पाउडर, 125 ग्राम दूध और 400 ग्राम पानी मिलाकर इस मिश्रण को धीमी आंच पर पकाएं। जब दूध शेष मात्र रह जाए तो उसे छानकर उसमें 6 ग्राम गाय का घी मिलाकर सुबह शाम सेवन करें। सूखी खांसी या लगातार खांसी इस उपाय से दूर होती है। हरड़, बेहड़ा, आंवला, सौंठ, काली मिर्च और पीपल सभी को बराबर बराबर पीसकर चूर्ण बनाकर सुरक्षित रख लें। इसकी 2 से 3 ग्राम प्रतिदिन शहद के साथ सेवन करने से हर प्रकार की खांसी नष्ट हो जाता है। 6 ग्राम अदरक, 6 ग्राम काली मिर्च और 20 ग्राम पुराना गुड़ लें। अदरक को बारीकी काट लें और काली मिर्च को पीसकर एक तरफ रख दें। फिर सभी चीज़ों को 250 ग्राम पानी में धीमी आंच पर पकाएं। जब पानी 1/4 रह जाए तो उसे छानकर रोगी को पिलाएं। सिर्फ 2-3 दिन का प्रयोग से खांसी दूर हो जाएगी। अब आपके लिए सबसे आसान लेकिन प्रभावी परीक्षण किया गया उपचार। इसके लिए केले के सूखे पत्तों की राख बनाकर एक कपड़े में छानकर सुरक्षित रख लें। गर्मियों में नमक और सर्दियों में शहद के साथ चाटने से हर तरह की खांसी से आराम मिलता है। तो दोस्तों, खांसी के इलाज के लिए यह कुछ आसान लेकिन असरदार तरीका था। आज के लिए बस इतना ही। जल्द ही मिलते हैं एक नई हेल्थ टिप्स वीडियो के साथ। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को भी दबाएं। ऐसे ही आसान लेकिन असरदार हेल्थ टिप्स हम इस चैनल में देते रहते हैं।